एकेडमी। एजुकेशन काउंसिल ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली के द्वारा नवाजा गया सिविल सर्विसेज के लिए गुजरात का बेस्ट इंस्टीट्यूट। 2011 से हम सिविल सर्विसेज की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स को अफोर्डेबल फीस में सर्वोत्तम एजुकेशन की सेवा दे रहे हैं। आज हम गुजरात के 8 और भारत के 20 से भी अधिक शहरों में कार्यरत हैं। हर साल बेहतरीन परिणामों के साथ हम अब तक देश को 83 सिविल सर्वेंट्स दे चुके हैं। साथ ही हर महीने चहल एकेडमी का अपना करंट अफेयर्स मैगजीन हिंदी, इंग्लिश और गुजराती में प्रकाशित होता है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी के अलावा चहल एकेडमी के स्टूडेंट्स को गवर्नमेंट ऑफिसर्स द्वारा गाइडेंस दिया जाता है। हमारा सपना है कि भविष्य में गुजरात से खूब सारे बच्चे सिविल सर्वेंट्स बने और देश की सेवा करें। हमारा मानना है कि निरंतर अभ्यास ही सफलता का एकमात्र सूत्र है। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट विजिट करें या चहल एकेडमी के सेंटर पर संपर्क करें। अगर आपको भी संगीत से इतना ही प्यार है तो हम दोस्त बन सकते हैं। मैं सिखाऊंगा सब कुछ। नाम और शोहरत कमाने के कई और भी तरीके हैं। ये जरिया है लोगों तक अपनी कहानी पहुंचाने का। आइए मैं बताता हूं आपको कि अपने किरदार को कैसे बेहतर बनाने की कोशिश की जाए। Are your communication skills strong enough to hold everyone's attention? अगर लॉन्ग टर्म में एक बड़ी रेवेन्यू स्ट्रीम जनरेट करना चाहते हो तो हम दोस्त बन सकते हैं। डांस से किसी के लिए शौक है और किसी के लिए डांस से उसकी पहचान है। अगर आप भी मेरी तरह खाने और खिलाने के शौकीन हैं तो हम दोस्त बन सकते हैं। पिछले 25 सालों से मैंने कई सुपरस्टार्स का मेकअप किया है। नमस्कार, केम शो सारू छे। मेरा नाम है खुशवंत फतनानी और आप लोगों के साथ मैं आईआईटी गांधीनगर का एलुमनस एक छोटी सी कविता बांटने आया हूँ 2020 से जो 2021 तक हम ट्रांजिशन करने जा रहे हैं उस उपलक्ष्य में। तो ये कविता मैंने लिखी है और आप लोगों के सामने पेश करता हूँ। कविता कुछ इस प्रकार है। न्यू ईयर का मौका है, न्यू ईयर का मौका है, शेयर मार्केट लगा रहा चौका है। हम 2021 का वेलकम कर रहे हैं, हम 2021 का वेलकम कर रहे हैं, पर 2020 के साए से फिर भी डर रहे हैं, पर 2020 के साए से फिर भी डर रहे हैं। कई अपनों को, कई सपनों को हमने इस वर्ष खोया है, कई अपनों को, कई सपनों को हमने इस वर्ष खोया है। बहुतों ने एम्प्लॉयमेंट जाने का रोना रोया है, बहुतों ने एम्प्लॉयमेंट जाने का रोना रोया है। दादी दादाजी से मैंने सीखा है, दादी दादाजी से मैंने ये सीखा है कि लाइफ की मेमोरी में अगर कोई फाइल करप्ट हो जाए, लाइफ की मेमोरी में अगर करप्ट हो जाए कोई फाइल, तो ये आपका टेस्ट है, क्या आप अब भी कर सकते हैं स्माइल? लाइफ की मेमोरी में अगर करप्ट हो जाए कोई फाइल, तो क्या आप अब भी कर सकते हैं स्माइल? 2020 के इस मेमोरी पैच में, 2020 के इस मेमोरी पैच में आइए कुछ अच्छा खोजते हैं, आइए कुछ अच्छा खोजते हैं, कुछ अच्छा सोचते हैं। लोगों ने इस साल घर वालों का घर के सुख घर के खाने का मोल सीखा है, घर के सुख घर के खाने का मोल सीखा है। रोटियां कैसे बनाते हैं गोल सीखा है, रोटियां कैसे बनाते हैं गोल सीखा है।
घर के पिंजरे में कैद होकर कईयों ने आजादी का मोल सीखा है। घर के पिंजरे में कैद होकर कईयों ने आजादी का मोल सीखा है। बच्चों ने ऑनलाइन क्लास में नेटवर्क नहीं है कहकर खूब खर्राटे मारे हैं। बच्चों ने ऑनलाइन क्लास में नेटवर्क नहीं है कहकर खूब खर्राटे मारे हैं। नो वर्क फ्रॉम होम करने के कई सारे बहाने हैं। नो वर्क फ्रॉम होम करने के कई सारे बहाने हैं। सबने घर की पिच पर क्रिकेट बैडमिंटन खेला है। सबने घर की पिच पर क्रिकेट बैडमिंटन है खेला। घरों में लग गया हो जैसे खुशियों का मेला। घरों के अंदर लग गया हो जैसे खुशियों का मेला। वर्क फ्रॉम होम की है गजब माया। वर्क फ्रॉम होम की है गजब माया। सभी ने अपनों को इसी बहाने है नजदीक पाया। सभी ने है अपनों को इस बहाने नजदीक पाया। हम सब ने यह सीखा है कि हम सब ने यह सीखा है कि मास्क लगाना है हम सबकी जिम्मेदारी। हम सब ने सीखा है कि मास्क लगाना है हम सबकी जिम्मेदारी। हर एक के कंधे पर टिकी है औरों के जीवन की जिम्मेदारी। हर एक के कंधे पर टिकी है औरों की जिंदगी की जिम्मेदारी। जो बीत गई सो बात गई। जो बीत गई सो बात गई। नए सिरे से नए साल का स्वागत करते हैं। नए सिरे से नए साल का स्वागत करते हैं। जो डरते हैं वो तो रोज रोज मरते हैं। जो डरते हैं वो तो रोज रोज मरते हैं। एक नई उम्मीदी के साथ आइए आगे बढ़ते हैं। एक नई उम्मीदी के साथ आइए आगे बढ़ते हैं। तो इन शुभ विचारों के साथ आइए फिर बढ़ते हैं इस नए साल में आगे की ओर और 2021 का खुली बाहों से स्वागत करते हैं। खुशवंत फतनानी आप सभी का धन्यवाद करता है अपना इतना कीमती समय देकर मेरे इन विचारों को सुनने के लिए। धन्यवाद। नमस्कार, मेरा नाम पराग दवे है और शैली के तहत मैं अपनी एक रचना लेकर प्रस्तुत हूँ जिसका नाम है रोशनी के राहगीर। शागिर्द आंधियों का मैं, शागिर्द आंधियों का मैं, आराम ना मेरा बसर, न ढोर हूँ कि हो मेरा बस रास्तों के संग सफ़र। मैं राह ना कोई चलूँ, मैं राह ना कोई चलूँ, बस मंजिलों पे है नज़र। क्या शूल है क्या फूल अब ना है अब मुझे असर। मैं निकल चुका हूँ अब कि मैं निकल चुका हूँ अब, खुद को आजमा रहा। घर रुका कहीं जो मैं तो वक्त भी थमा रहा। चल रहा बस चल रहा, चल रहा बस चल रहा। क्या निशा क्या कहकशा, फ़र्क क्या मुझे कि अब न रोशनी का जो निशा। अंधेरों को चूमता, अंधेरों को चूमता है जंग का ये सिलसिला। मेरी मशाल मुझ में ही मैं रोशनी का काफिला। रुत जो सर्द है यहाँ कि रुत जो सर्द है यहाँ, मैं गर्म एक एहसास हूँ, मैं सन्नाटों में साज हूँ, शमशान में एक रास हूँ। न दूर हूँ मैं जीत से, न दूर हूँ मैं जीत से, न रास्तों से प्रीत है। जिस राह को है सब चले ना वो मेरी मीत है। रणभेरी का वो सुर हूँ मैं, रणभेरी का वो सुर हूँ मैं, तुम देव तो असुर हूँ मैं। जीत के जो रूप तुम अजय एक शूर हूँ मैं। जिस रात से हो डर रहे, जिस रात से हो डर रहे, वहाँ है मेरा घर रहा। प्रलय को नैन में लिए यहाँ मेरा सफ़र रहा। न छोर है न शून्य है, न छोर है न शून्य है, बस पाप है न पुण्य है। अंधेरों के जो कारवा अब ओज से नगण्य है। मैं रोशनी का सार हूँ, मैं रोशनी का सार हूँ, उम्मीदों पर सवार हूँ। कली जो तुम रहे यहाँ कल की का मैं वार हूँ। चक्षु अब तुम खोल लो, नब्ज़ तुम टटोल लो, निशाचरों की रूह में भय को अब यूँ खोल लो। मैं विरोध का आभास हूँ, हर सांस में प्रयास हूँ, जो शब्द ना बयां करे मैं जीत की वो प्यास हूँ। हारा मैं कई बार हूँ, हारा मैं कई बार हूँ, पर अनवरत सा ज्वार हूँ। मैं जीत का विचार हूँ, मैं सफलता का सार हूँ। पीड़ा क्या है ना पता, पीड़ा क्या है ना पता, ना मौत देख कांपता। शून्य पर खड़े खड़े अनंत को हूँ ना पता। मुमकिन ना अब विराम है, बचे बहुत से काम है। नींद का पता किसे, कहाँ मुझे आराम है। कि देख लो अब जान लो, देख लो अब जान लो, ज़रा मुझे पहचान लो। कम न मुझको आंकना, हूँ खरा ये मान लो। फिर बहुत पछताओगे, फिर बहुत पछताओगे, जब मात तुम यूँ खाओगे। बाद हारने के तुम बहाना क्या बनाओगे। विश्वास है कि विश्वास है न गर्व ये, कि युद्ध अब अखर्व ये, कि यम का मैं तो दूत हूँ,
मेरे लिए तो पर्व ये। जय का मैं प्रारूप हूँ कि जय का मैं प्रारूप हूँ, अजर अमर मैं भूप हूँ, मैं शर्व का ही रूप हूँ, मैं नाश का स्वरूप हूँ। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ ये रचना आपको पसंद आई होगी। Hello, my name is Himani Miritwal and the title of my poem is The Closet. Here it goes. A part of me is concealed in a small shelf inside my closet. I am running from myself. A box of thoughts haunting me. I would never want to open it because I'm just too scared to face it. In the world full of circles, I realized I'm a square, trying to fit in a place never meant for me. No one to love, no one to care. My words are stuck between my throat and my lips. There's a colorful wall standing between my heart and my mind, treating me unkind. Thinking all about the consequences, I think I have vanished my worth. I have lost everything, my emotions, my senses, maybe all of me. I'm crying under the rain, feeling fragile like a home made of cards, experiencing numbness with the pain. My brain has gone insane. It's a never-ending process, repeating again and again. I know I should be proud of me, but my kind words do not comfort me. I'm battling with my own, fighting with my anguish, trying to confront the endless torment, to withstand the never-ending chaos. It's just too much to handle at the moment. My thoughts have trapped my soul and no one has its control. I believe it will take a lot of me to set my soul free. It's my own identity who has become my greatest enemy. I wonder if I can fix myself, if I can fix this sin, if I can be normal like others, if I knew what to select when asked if I'm a he or a she, if I could reveal, if I could accept, if. People quote Shakespeare, what's in a name? I want them to quote what's in a gender, because it's not anymore a matter of shame. Crossing the hurdles full of needles and pins, in the end it's the love who wins. My thoughts make me feel like a living body dead. In my dark side, I want to see the light. In the cruel mind, I want to witness my kindness. In the era of demons, I want to look forward to the angels. During the stormy days, I want to stay calm. In my clamorous mind, I'm searching for peace. In the world full of highs, all I'm feeling is low. In my black and white soul, I know I hold the rainbow. I'm lost, but I want to be found. I'm full of hurts, but I want to heal. In all the misery, all I'm searching is for a smile. I don't want to be known by on what's inside my pants. I want to be known by the love that I behold in my heart. Hiding all the days which were filled with the grace, I am fading, but I want to stand still with pride, with the rainbow flag, aiming up towards the sky, flying high and high. I have seen more valleys than peaks. I want to cross this journey of darkness. I want to break my shelter to find my true self. It's truly said, beauty blooms in the darkest of places. Just like a cocoon living its own identity, becoming a beautiful butterfly flapping its wings, I realize there is a long life to be lived yet. I have decided to try and come out of my concealed shelf, moving forward from the darkness, stepping out of the closet, coming towards the light, holding all the aces, flying with pride. Thank you.
If I owned scars on my skin, you would see. If I had bruises on my body, you would treat. Say if I carry an illness with the name you're aware of, but in that part of me that you do not consider crucial at all, would I still be accepted as whole? If I had parts of me dying inside, if I had feelings of breaking down all the time, and if all I had was an aphotic head and wanted to live as much as I wish I were dead, would there still be a safeguarding shed? Did anyone hear what people opined? I was told to snap and shut what my mind identified. I'll tell you what it says. Wait till it finishes its own race. Sorry that I stood numb. I was again hit by a wave of thoughts making my emotions blunt. I might not have the explanations you need, but yes, I am cautious for myself indeed. I watch my steps and tread lightly, yet tremble so hard on my low self-esteem. So what you fell down the road? They say you're not sick at all. Interwoven with my instincts of being unwell and the spells others elect, fooling myself enough to helplessly walk alive, I was standing on the edge, asking inanimate objects to remind me what I strive. With wilted lips and swollen eyes, I talk of artistry, nature, dreams, and what tomorrow must be like. Smiling with fainted cheeks while shades of irony stride. And now I was being called a paranoid. And now I was being called a paranoid. Thank you. So, hi guys, I'm Dhruva Wala, and today I'll be sharing with you a poem that I wrote a year ago when the lockdown had just begun. So basically the lockdown was time of reflection for all of us, and this is one of its outcomes. So it's basically a metaphor which compares life to the elements of nature, and of course with a message. So the title of my poem is Life as a Nature Trail. So it goes something like, meandering its ways through the sharp and unbearable edges, the river taught me to create my own path on not being able to find one. To be the blossom whose scent for which the wind takes a credit, yet the flowers just relish in their own fragrance. Neither does it bother to blame it. Just as the sunflower doesn't miss a chance to gaze at the sun whilst keeping the darkness behind. Try harder and never give up. Just as the way the waves never stop kissing the shore, no matter how many times they are sent away. Because the only difference between those who are successful and those who are not is one more try. The last hour of study when your mind refuses to take anything. The last repetition set when your muscles are already pumped up. The last practice when you thought you were about to give up. And the last twist when you thought you were about to get bankrupt. Be like a star that stands visibly by the moon in the times of darkness and doesn't leave it alone even when the sunshine imbricates the calmness of the moon, bringing in happiness. It stands there right beside even when the darkness vanishes, though unable to see. There will be days, and you gotta accept it, that there will be days when the clouds will make you doom and dull. But that is exactly when you need to push and climb high enough above them in search of a rainbow delight. Let not the wind of laziness blow over your dreams.
Let's not wait for things to go your way. Let not the chaotic haziness change your focus. Let not the daring winds distract or scare you. And let not the failures judge you. When the storms get strong, tie up the sails and just go all in. Courage is gained not by changing the direction, but overcoming those daring waves. And success is achieved not by U-turns, but by you turning the situation into your warfare. The winds may not be in your control, but the sails are. And we still wait for the winds to change and end up being on an undesired shore. And lastly, while chasing your dreams, do not be the trees that shed their leaves and change according to the seasons. Rather be that thorns who has no pretense, who do not try to be scrupulous, maintaining their originality with a pride, and choose not to be pseudo-sinless at the cost of being real. Thank you. कौन है वो जो अबला कहते हैं मुझे? अबला नहीं सबला हूँ मैं। माना कि मोम सा मुलायम तन है मेरा, पतझड़ की ऋतु सा मन है मेरा। माना कि फूलों से कोमल काया है मेरी, शीतलता से सराबोर छाया है मेरी, परंतु अबला नहीं सबला हूँ मैं। माना कि ममता की मूरत हूँ, प्रेम की सूरत हूँ, माना कि ऊर्जा का स्वरूप हूँ, त्याग का अभिरूप हूँ, परंतु अबला नहीं सबला हूँ मैं। क्योंकि मैं ही तो हूँ वीरों की जननी और पापियों की संहारन। मैं ही तो आरंभे युद्ध का बिगुल हूँ और अहंकारी का अंत हूँ। इसीलिए अबला नहीं सबला हूँ मैं। सृष्टि की जननी हूँ मैं, शिव की शक्ति हूँ मैं, अर्धनारेश्वर का अंग हूँ मैं, शक्ति का अभिप्राय हूँ मैं। अंत के बाद की शुरुआत हूँ मैं, सर्वनाश के बाद का निर्माण हूँ मैं, अशांति के बाद की शांति हूँ मैं, अंधकार के बाद का उजाला हूँ मैं। इसीलिए अबला नहीं सबला हूँ मैं। जबकि पालनहारी हूँ मैं, नई पीढ़ी की पतवारी हूँ मैं, ममता का सागर हूँ मैं, भावनाओं का किनारा हूँ मैं। इसीलिए अबला नहीं सबला हूँ मैं। अंत भी मुझसे, अनंत भी मुझसे, काल भी मुझसे, महाकाल भी मुझसे। अब बताओ भला कैसे हुई मैं अबला? अबला नहीं सबला हूँ मैं। शुक्रिया। Hello everyone, I am Swecha from DIICT. The name of my poem which I am going to recite today for you is The Unspoken, and I hope you enjoy it. We fell in love with you from the very start, as you are the beat of heart. You care for all in sickness and in health, no matter it is poor or with wealth. You cherish us in every way and stand by each day. You are always so truthful, patient and kind, and promise to be that till the end of time. Through all the storms of life, your sturdy hands eliminate the stress and strife. The strings of heart shall always remain tight, no matter how much we fight. You help to boost up when we lose cheer, and calm us down with your utmost care. All that we need is a sweet kiss on the face, or if you like, a warm embrace. The love and joy that you bring, to us it means everything. Sweet mom, come back home and promise to never leave us alone. Thank you. ये एक मैसेज है जो एक तरफा आशिक अपने आखिरी टाइम पे अपने प्यार से कहना चाहता है। तो गौर फरमाइएगा। ज़िंदगी के कुछ पल और जीना चाहता था, तेरे साथ ना सही मेरे प्यार के साथ।
पर शायद उस खुदा की कोई और ही मर्जी है। शायद वो तुझे परेशान होता नहीं देख पा रहा, मुझसे इरिटेट होता नहीं देख सकता, तो अब मेरा प्यार तो ख़त्म नहीं कर सकता ना। तो शायद उसने सोचा मुझे ही ख़त्म कर दिया जाए। कोई बात नहीं, मेरा प्यार जिस्मानी थोड़ी था, मैं तो रूह बन के भी तेरे साथ रहूँगा। हर पल तुझे दिखाए बिना तेरा ख्याल रखूँगा। वैसे तो क्या बोलूँ यार, मरने के बाद का तो कुछ पता नहीं, पर अगर मैं ना रख सकूँ तो तू खुद अपना ख्याल रख लेना। शायद ये आखिरी खत जब तुझे मिलेगा तब मैं इस दुनिया में नहीं रहूँगा, पर बहुत कुछ था जो शायद बताने का कभी टाइम ही नहीं मिला, तो सोचा लिख दूँ। यार खुद से ज़्यादा चाहता था तुझे, इसीलिए कभी तुझे पाने की कोशिश नहीं की। बस इतना ही चाहता तू किसी के भी साथ रहे, बस खुश रहे। जीते जी तो अक्सर तुझे नहीं बोल पाया, पर मरने के बाद कहता हूँ यार कुछ भी हो जाए, मेरे जाने के बाद कभी रोना मत, क्योंकि शायद अब तेरे आंसू पोंछने के लिए मैं नहीं रहूँगा। और एक बात, कभी भी मेरी कब्र पे आए तो फूल की जगह अपनी फूल से मुस्कान ले आना। कभी भी मेरी याद आए तो आंखें बंद कर मुझे याद कर लेना। तेरे आसपास ही कहीं मिलूँगा, इन हवाओं सा सहलाऊँगा तुम्हें, ये बारिश सा बरसूँगा तुम पे, ये सूरज की रोशनी सा दिन में साथ दूँगा, और रात को चांद सा धीमा ही सही पर तेरे साथ रहूँगा। दूर जिस्म से हो रहा हूँ, तू तो जान है ना मेरी, ऐसे ही कैसे छोड़ दूँगा, अगला जन्म बाकी है कहीं। कुछ सीखना सिखाना, कुछ रूठना बनाना। हर चाबी को, हर प्रॉब्लम की चाबी को ऊपर की जेब में रखना ये जरूरी तो थोड़ी ना है यार। हाँ, सुनी थी बहुत बात और किया उन्हें अनसुना। क्या यही थी मेरी खुदगर्जी? क्या यही था मेरा गुनाह? कहा मेरे दिमाग ने ठठोर के रुक मत यार, चलता रहे। तो बस तब से मैंने तय किया, बात यही है, रुकना नहीं है। कहानी सुनने में होती है मजेदार, क्योंकि कहानी कहता है वही जिसे वो बात लगती है सही। पर मैं यहाँ आया हूँ करने थोड़ी सी कविता, थोड़ी सी शायरी। हाँ, डर लगता है किसी नई चीज की शुरुआत करने में। हो कोई नई सोच या कोई नया रिश्ता, कोई पुराना मंजर या कोई खास सा किस्सा। पर कहा है ना किसी ने, we have passed the end so we chase forever। बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। दुनिया है गोल, साथ ही अपना दिमाग भी। किसी पाने की जिद है तो उसे पूरी करने की चाह भी। बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। हम सब दौड़े जा रहे हैं, न जाने क्यों, न जाने किस डर से। उड़ना सभी को अच्छा लगता है, सब उड़ते हैं, पर उड़ना उतना ही चाहिए जहां से जमीन साफ दिखाई दे। बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। उतार चढ़ाव तो जिंदगी के खेल है यार। साधारण सी जिंदगी से तो अच्छा है कि मैं मुर्दा ही बना रहा हूँ, पर हाँ, हौसले तोड़ने वाले को मौके नहीं देना है। बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। सुबह की बात शाम को करना और फिर वही बात को पकड़कर घुट-घुट कर रोना, ये कहाँ की समझदारी है यार। कांटों की तरह वो पैर में और मुसीबतों की तरह वो जिंदगी में आते जाते रहेंगे। तो बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। हाँ, बात की थी मैंने अंत की, बताऊंगा किसके बारे में लिखा है ये सब मैंने। ये वो है जो देता है हमेशा मेरा साथ, चाहे हो तूफान का घेरा, चाहे हो बहुत सारा अंधेरा, ये कभी नहीं छोड़ता मेरा हाथ। तू माय हैप्पी ख्यालात। एट लास्ट गौर फरमाइए, बनते और बिगड़ते हालातों का हिसाब है जिंदगी। बनते और बिगड़ते हालातों का हिसाब है जिंदगी, पर हर रोज एक पन्ना जुड़ता है जिसमें उस किताब का नाम है जिंदगी। बस दोस्तों, बात यही है, रुकना नहीं है। बात यही है, रुकना नहीं है। थैंक्स अ लॉट एवरीवन फॉर लिसनिंग टू मी। Hello everyone, my name is Kanil Vagasia and today I am going to recite my poem in front of you. My poem's title is तेरी गलियां। So here I go. हम उस रोज उस गली से गुजरे थे जहां तेरा पहरा रहता है, जहां चांद की शीतल सी रोशनी में तेरा सुंदर सा चेहरा दिखता है।
जहां मुस्कान तेरी छुपाने के लिए तेरी जुल्फों का अंधेरा रहता है। तन मेरा कहीं भी हो, दिल वहीं ठहरा रहता है। ये प्राण मेरे बसते वही है जहां तेरा बसेरा रहता है। तेरी गलियों में ही सारी शामें कुर्बान है सनम, वहीं मेरा सवेरा रहता है, वहीं मेरा सवेरा रहता है। वो तो उसकी माँ का कलेजा थी, वो तो उसके पापा की परी थी, जिसकी हंसी पर पत्थर भी पिघल जाता था। वो तो उसके माँ बाप की आंखों का तारा थी, जिसकी एक झलक से कुदरत भी महक उठता। वहीं किसी के अंदर से हैवान जाग उठते, जो कहते हैं गलती उसके कपड़ों की थी। उसे मैं बता दूँ, जिसकी नज़र ही गिरी हुई हो वहाँ कपड़ों का क्या कसूर। जिस देश का नाम हो भारत माता, वहीं पे नहीं सुरक्षित उनकी बेटियाँ। क्या बीती होगी उस पर, क्या जाने ये अंधा कानून। वहाँ से बचने के लिए जाने कितनी बार चिल्लाई होगी। उस हैवान के एक एक स्पर्श से ना जाने कितनी बार रोई होगी। हटाओ ऐसी सरकार और कानून को जो ना दे सके इन हैवानों को सजा, और बिठाओ हमारे जवानों को जो ऐसा सोचने से पहले ही फाड़ दे उनका सीना। सुधर जाओ इंसान के रूप में ओ हैवान, इस बार तो भगवान उसे माफ़ कर देगा। जिसकी किस्मत होगी ख़राब वो हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा उसे, जिसकी नीयत होगी ख़राब। अगर ऐसा ही चलता रहा इस देश में तो खुद ईश्वर भी अपनी बेटियों को भेजने से पहले 1000 बार सोचेगा। सच कहा था किसी ने, ये हुस्न भी बड़ी अजीब चीज़ है। हसीन हो तो दुनिया सताती है, ना हो तो आईना। कविता का विषय है पानी। भीषण प्यास की तृप्ति है पानी, तपती रेत में एक बूंद अमृत होता पानी, सूखते कंठों की एक बूंद अमृत होता पानी। पानी को दूषित ना करो यारो, जीवन दाता है पानी। पानी ना हो तो जीवन हरता है पानी, लहलहाते खेतों की ज़रूरत है पानी, सूखती नदियों की मौजों की रवानी है पानी। पानी का संरक्षण कीजिए, पानी को यूँ बर्बाद ना होने दीजिए। कहीं ऐसा ना भविष्य में कि तीसरा विश्व युद्ध पानी के लिए छिड़ जाए। एक जंग जो हमने शुरू की उसी में हम मात खा जाए। एक एक बूंद बचाओ पानी की, एक एक जान बचाओ भारत की। आने वाली पीढ़ी को मत तरसाओ पानी को, बिन पानी तड़पे मछली कहीं ऐसा ना हो कि हम भी तड़पे पानी को। यार बचा लो पानी को। धन्यवाद। बिना स्वार्थ और मतलब की हो वो है दोस्ती, बिना देखे और पूरे दिल से हो वो है दोस्ती। कभी थैंक यू तो कभी सॉरी कहना वो है दोस्ती, कभी लड़ना तो कभी सुलह करना वो है दोस्ती। नुक्कड़ पे जाके कहना कि कल मैंने चाय पिलाई थी आज तू पिला वो है दोस्ती। जिसके साथ वक्त का भी पता ना चले वो है दोस्ती, जिसके साथ खरीदी हुई बिस्लेरी भी किंगफिशर लगे वो है दोस्ती, जिसे बेझिझक गम और मोहब्बत की दास्तां कर सके वो है दोस्ती, जश्न और मुसीबत में साथ हो वो है दोस्ती, जिसके साथ हर पल सुकून मिले वो है दोस्ती, मुश्किल वक्त भी हंसते हंसते कट जाए वो है दोस्ती, बड़ी महफिल भी जिनके बिना सुनी लगे वो है दोस्ती। और तो और रब की भी जो कमज़ोरी है कमबख्त वो है दोस्ती।
माँ तेरे भी क्या कहने हैं, तेरे बिना न जाने क्यों हम सहमे। तुम जो नहीं तो हम खुद से ही हारे हैं, तुम जो नहीं तो हम खुद से ही हारे हैं। ये जीवन मेरा बस तुम्हारे सहारे है। मैंने तोड़ा तो ज़रूर होगा दिल तेरा, मैंने तोड़ा तो ज़रूर होगा दिल तेरा, पर ये दिल भी तो गुलाम है तेरा, इसीलिए शायद दुखता है ये दिल मेरा। माँ तेरे भी क्या कहने हैं, तेरे बिना हम सहमे हैं। हर पल हर दिन मुझे तेरा ही साथ है, मेरे लिए तो मेरा स्वर्ग बस तेरे ही हाथ है। तुम जो साथ हो तो हर मुश्किल आसान है, तेरा बेटा होना ये मेरी शान है। की थी मैंने तुझसे लड़ाई, जब भी थी तूने मुझे कोई सीख सिखाई, और जब ना करता था मैं पढ़ाई, तूने थी मुझे डांट लगाई, और फिर तूने ही मुझे लाड और प्यार लड़ाए। जब भी था मैं परेशान, मुझ पे था तेरा साया, ईश्वर अल्लाह भगवान सब मैंने तुझ में है पाया। आखिर में माँ यही के कहना, आज जीवन मुझे आपके साथ ही है रहना, क्योंकि एक ही दिल और एक ही जान है, और दोनों बस आपके नाम है। हेलो एवरीवन, आई एम संजना पोपटानी फ्रॉम MSc IT। तो आज मैं आपको एक कविता सुनाने वाली हूँ, तो शुरू करते हैं। जिंदगी एक गीत है, अगर इसे दिल से जियो तो यह सबकी प्रीत है। जिंदगी बहुत सरल है, बस इसके पीछे भागना छोड़ दो। यह बहुत प्यारी है, बस सारे काम दिल से करो। यह एक कला भी है, बस अपना अनुभव सही से इस्तेमाल करो। यह एक पाठशाला भी है, जहाँ हर कदम को अपना शिक्षक बना दो। जिंदगी एक रास्ता है, बस बगैर हार माने चलते रहो। यह एक झरना है, बस सभी पत्थरों का सामना करो। यह एक पर्वत भी है, बस ऊंचाइयों को छूने का जज्बा रखो। और यह एक ऋतु चक्र भी है, जहाँ खुशी और गम का महत्व एक समान हो। जिंदगी एक गीत है, अगर इसे दिल से जियो तो यह सबकी प्रीत है। थैंक यू। Sani Tadapi from IIT College of Engineering. The name of my poetry is पहली नजर। पूरी महफिल रोशन हो उठी इनके आने से, पूरी महफिल रोशन हो उठी इनके आने से, सभी की निगाहें थी उनकी तरफ और उनकी निगाहें थी हमारी तरफ, और उनकी निगाहें थी हमारी तरफ। कुछ यूं बिखेर दी उन्होंने अपनी हसीन हंसी को कि पूरी महफिल को किराएदार बना दिया। उनकी झुकी नजरों ने वक्त को थमा दिया, उनकी हसीन जुल्फों ने कुदरत को महका दिया। उनकी झुकी नजरों ने वक्त को थमा दिया, उनकी हसीन जुल्फों ने कुदरत को महका दिया। वो कुछ इस कदर लहर कर हमारी ओर से गुजरी कि हमारे दिल ने उनको साहिब मसलत बना दिया। और क्या क्या बताया उनके बारे में जनाब, उनकी इसी कातिलाना अदा में तो किसी को मजनू तो किसी को मिर्जा गालिब बना दिया। है वक्त तू अच्छा भी है तू बुरा भी है वक्त तू अच्छा भी है तू बुरा भी है। तू अपने समय पे आ भी जाता है और अपने समय पे चला भी जाता है। सब कहते हैं कि तू किसी का नहीं होता, सब कहते हैं तू किसी का नहीं होता, पर आज मेरा होकर यह कहावत गलत कर देना, पर आज मेरा होकर यह कहावत गलत कर देना, और मेरे सारे दिल की ख्वाहिश पूरी कर देना। क्योंकि तू जिसका होता है वह आसमान छू लेता है, क्योंकि तू जिसका होता है वह आसमान छू लेता है। ए वक्त तो आज मेरे ये दिल की ख्वाहिश पूरी कर देना, तो ए वक्त आज मेरे ये दिल की ख्वाहिश पूरी कर देना। तेरा क्या भरोसा तू कल मेरा हो ना हो, तेरा क्या भरोसा तू कल मेरा हो ना हो। Hello everyone, I am Ritik and I am going to recite something for you called सफ़र घर की ओर। बस चल दिए, ना रास्ते के पत्थर दिखे ना वो चीरती हुई धूप, बस हम घर की ओर चल दिए। सियासत का सिलसिला हमारे लिए नया नहीं, बिना चप्पल रोटी पानी बस अपना सामान लेके चल दिए। उन बूढ़े माँ बाप के पास जिनका सहारा मैं हूँ, बस चल दिए उनके पास।
अनजान शहर, अनजान लोग, बस नौकरी के लिए आया था जिनसे परिवार का पेट पाल सकूं। खैर, नौकरी तो रही नहीं तो बस चल दी अपने घर की ओर। ना फासला दिखा, ना प्यास लगी, ना भूख लगी। घर जो जाना था, अपने छोटे भाई से जो मिलना था, पता नहीं क्यों आंसू रुक नहीं रहे थे। पैरों के घाव गहरे हो रहे थे और दर्द महसूस नहीं हो रहा था। बस थोड़ी देर और, बस चल दी अपने घर की ओर। सोचा था जब जाऊंगा तब खूब सारी मिठाई और तोहफे लेके जाऊंगा। खैर, फिर कभी। मेरे साथ कई लोग थे जिनको भी घर जाना था। मेरी यही दुआ है कि ये भी मेरी तरह सुरक्षित घर पहुंच जाए। बस यूं ही चल दी अपने घर की ओर। थैंक यू। Hello, my name is Nisarg Shah and I'd like to present my poem. So it's called Eternal Voyage, and it's basically set on the background that normally we proceed with our life as it's already planned. Like while driving a car, we have the options to take a left turn or a right turn or go straight or take a U-turn. But why not go off the road? Go somewhere where no one has ever been. It's not compulsory that you have to do something different. You can also live a normal life, but it should be your choice. It should not be there should not be a mindset where you have to do what the society says. So I present the poem now. Here it goes. Sailing on the sea under the lilac sky, honorable artisan painted his life. That sting of a bee and the mark of your cry. Life is all about how, not about why. You might as well get naked for your peace of mind. Go and seek thyself amidst that beer and wine. Sailing on the sea under the lilac sky, find your reason to live. Bid others a goodbye. Thank you. Hello everyone, the title of my poem is Me in Rome and it goes like this. To the most beautiful city I want to visit, nothing less in anything, and I just want to drown in it. Rome is the city in which beauty and art, nature, architecture and parks allure me the most. Exquisite to explore the Colosseum, where animal fights, gladiator combats and Roman games were held, always followed by horrific deaths. The beautiful churches that vibe one with God will give me a break from the life I'm living like robot. Simply wanna walk around and discover the illuminated squares and monument sites. Have heard that Rome is extremely beautiful at night. Is shopping a thing there? Well, no one described, but doesn't matter. I love it. So keeping more empty bags is there in my mind. Visiting the art gallery and museums to understand the colors and other sculptures will arise the creativity hidden inside. Having a drink at one of many terraces of Piazza Navona will be a dream come true. To walk in the wide shady alleys of Villa Borghese garden, taking a lot of shots and showing them off to my cohorts. And at the end, at the trivia fountain, gonna throw 2 coins as folklore, one to make wish and another to return to Rome. Thank you so much.